बस होगी बेटा, ठीक हो गई। ठीक है, हाय होगी। अब भी ठीक हो जाएगी हाई आपकी। इस तरीके से आप बच्चे की धरण को धीरे धीरे अपने हल्के हाथों से गोलाई में मलते हुए पेट को बीच में ला सकते हैं, जिससे बच्चे का पेट खराब जो होता है वो ठीक हो जाएगा। मोशन लूज होंगे अगर धरण पड़ी होगी तो, और बच्चे के पेट में लगातार दर्द रहेगा। तो इस तरीके से आप इसकी चेक कीजिए। जी हाँ, ये बीच में आ चुकी है। हाथ दिखाओ।